उम्मीद करता हूँ खुदा ताला के फजलो करम से आप खुश खुरम होंगे और मेरी खुदा ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश खुरम रहें। दोस्तों, आज हम BM नंबर 13 के मतलब जानेंगे कि BM नंबर 13 यानी BM नंबर 13 किस मर्ज़ के लिए इंतहाई मौजू तरीन है, और ये भी जानेंगे कि इस कम्बिनेशन में कौन कौन सी मेडिसिन शामिल की गई हैं और इसका तरीका इस्तेमाल जानेंगे, और ये जानेंगे किस मर्ज़ और कौन सी अलामत के लिए BM नंबर 13 बहुत मुफीद तरीन मेडिसिन है। BM 13 के मतलब जानने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग हमारे इस चैनल को वॉच कर रहे हैं वो हमारे इस चैनल पर नए आए हैं, वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें, वॉच करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारी इस वीडियो से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। BM नंबर 13 ड्रोसरा, इस कम्बिनेशन को ड्रोसा के नाम से जाना जाता है। ये खांसी के लिए, हर किस्म की खांसी, पुरानी से पुरानी या नई खांसी हो, ख़ुसूसन काली खांसी जो दौरों की शक्ल में, उसके लिए इंतहाई मुफीद तरीन मेडिसिन है। इस कम्बिनेशन में क्यूप्रम एस्टिकम, बेलाडोना, ग्रैंडलिया, एपिकाप, निफ्थालिनियम, ड्रोसरा, लोबेलिया इन्फ्लाटा, ये मेडिसिन इसमें शामिल की गई हैं। और खांसी ऐसा मर्ज़ है कि अगर शिद्दत इख्तियार कर जाए तो इससे निज़ाम तनफ़्फ़ुस की कई ख़राबियाँ पैदा हो जाती हैं। ये दवा खुश्क खांसी, बलगमी खांसी, तशनजी खांसी, काली खांसी, दमे वाली खांसी वगैरह में बेहद मुफीद तरीन मेडिसिन है। खांसी करते वक्त बच्चा कै कर देता है या चेहरा सुर्ख या नीला पड़ जाए, पेशाब निकल जाए, छाती में बलगम की खड़खड़ाहट हो, खांसी दौरे की शक्ल में आती हो, ठंडी हवा पड़ने से खांसी शुरू हो जाए, लेटने से खांसी, खांसी शिद्दत इख्तियार कर जाए, उठकर बैठने पर कम हो जाए, खांसी की शिद्दत इस कदरे हो कि खांसने वाला अपनी छाती को थाम ले, खांसी की शिद्दत इस कदर हो कि दम कशी का भी खदशा हो, मुंह में कोई मीठी चीज़ रखने या पानी पीने से खांसी की शिद्दत में कमी आए। ऐसे तमाम मामलात में, ऐसी तमाम खांसी की इन्फेक्शन में BM 13 बहुत ही मुफीद तरीन मेडिसिन है। अब इसका तरीका इस्तेमाल, छोटे बच्चों में 7 से 10 कतरे 2-2 घंटे के बाद 1 हफ़्ता इस्तेमाल करवाने, उसके बाद सुबह दोपहर शाम 1 हफ़्ता। तो बड़ों में 10 से 15 कतरे 2-2 घंटे के बाद 1 हफ़्ता इस्तेमाल करवाने, उसके बाद अगर मर्ज़ बाकी रहे तो 10-10 कतरे, 15-15 कतरे लगातार 1 हफ़्ता तक और इस्तेमाल करवाए जा सकते हैं और फ़ज़ल खुदा आपका मरीज़ ठीक हो जाएगा। गॉड